दोस्तों ये डॉगी पालने को झूला रहा था, तभी ये लेडी बोलती है आओ अपनी अपनी सैलरी ले लो। और डॉगी और ये दोनों आते हैं और डॉगी को पैसे ज्यादा मिलते हैं और इसे कम। इस बात पर ये नाराज हो जाता है और डॉगी के पैसे ले लेता है, जिस पर डॉगी दुखी हो जाता है और इस लेडी के पास जाता है। लेडी इसे चुपके से देखने के लिए भेजती है और डॉगी देखता है ये आदमी पैसे को एक अंडे में बंद करके रखता है और जैसे ही ये आदमी बाहर जाता है वैसे ही ये डॉगी अंदर जाकर अंडे वाली बास्केट को उठा लेता है और एक एक अंडे को पानी में डालकर चेक करता है। अब आगे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फाइनली पैसे वाला अंडा मिल जाता है। ऐसे लेकर इस लेडी के पास आता है और लेडी अंडे को तोड़कर पैसे को निकाल लेती है और ये डॉगी खेत में जाकर पौधे को उखाड़कर इकट्ठा करता है और किचन में लाकर देता है और ये आदमी खाना लेकर आता है तो ये लेडी उसके रखे पैसे दिखाती है और ये आदमी दौड़ कर जाता है। तब ये लेडी डॉगी से हाथ मिलाती है। यार ऐसी ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब कर दो।